अस्सलामुअलैकुम। मैं आज बना रही हूँ चिकन यखनी, जो कि नज़ला, ज़ुकाम और खांसी में बहुत ही आराम देती है। मैंने यहाँ ली है 400 ग्राम चिकन। इस तरह से आप लोग विंग्स ले सकते हैं, मुर्गी की गर्दनें ले सकते हैं, यानी आपको हड्डी वाली बोटियाँ लेनी है। इसमें मैं डालूँगी तकरीबन एक छोटी प्याज बीच में से कट कर 3 से 4 जवे लहसुन के और एक छोटा टुकड़ा अदरक का। आप लोग चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। 1 टीस्पून ज़ीरा और 1 टीस्पून साबुत धनिया, 1 टीस्पून नमक जाएगा, 1 टीस्पून मिक्स गरम मसाला जाएगा। गरम मसाले में काली मिर्चें, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का जाएगा और हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी जाएगी। और अब मैं इसमें डालूँगी तकरीबन 1 लीटर पानी। 1 लीटर पानी डालकर मैं इसे ढककर तकरीबन 50 मिनट तक हल्की आंच पर पकाऊंगी। ये यखनी बहुत ही फ़ायदेमंद है छोटे बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए। अब मैं इसे ढककर पकाऊंगी तकरीबन 50 मिनट तक। 50 मिनट हो चुके हैं और ये देखें पानी रिड्यूस होके हाफ़ रह गया है और यखनी हमारी तकरीबन रेडी है। अब मैं इसे छान लूँगी और अब मैं इसमें डालूँगी चिकन स्टॉक मैंने छान लिया था और जो चिकन बची थी उसका रेशा करके मैं इसमें डाल रही हूँ। साथ ही मैंने एक अंडा बॉईल कर लिया था और उसका वाइट पार्ट यानी उस अंडे की सफ़ेदी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो इसमें जर्दी भी ऐड कर सकते हैं। काली मिर्च डालनी है कुटी हुई और बस ये देखें बहुत ही लजीज यखनी बिल्कुल रेडी है। वैसे भी आजकल वायरल चल रहा है बच्चों में, बड़ों में, तो ये यखनी आप सबको पिलाएं। बहुत ही फ़ायदेमंद यखनी है ये। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।